بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي السؤال صدق الله العظيم دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل, جسے روزانہ شب 8 بجے آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے جامعۃ الرشید کراچی اور جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے اسی فیس بک پیج سے براہ راست. ناظر محترم, آپ کے سوال ہیں, مفتیان کرام کا پینل ہے اور نئے سوال بھیجنے کا طریقہ آپ کو معلوم ہے, اسی طریقے کو فالو کریں گے اور سوال ہمیں بھیج دیں گے. اور اس سے پہلے کہ ہمارے پروڈیوسر صاحب ہمیں کہیں کہ آپ تمہید مختصر کریں, تو ہم بغیر کسی تمہید کے تعارف کروائیں گے. مفتی اسد اللہ شہباز صاحب آج کے پہلے معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ الحدیث سینئر ترین مفتی اور شعبہ تخصصات کے معاون مسئول اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماہر فلکیات بھی ہیں آج کے دوسرے معزز مہمان جو ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں, مفتی محمد اویس صاحب دامت برکاتہم, جامعۃ الرشید کے استاذ مکرم اور معاون مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی کے تیسرے معزز مکرم مہمان جو کچھ دیر میں اسٹوڈیوز میں ہم جوائن کریں گے. استاذ مکرم شیخ الحدیث رئیس دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی مفتی محمد صاحب دامت برکاتہم, تو جیسے ہی وہ تشریف لائیں گے تو ان کی خدمت میں بھی ہم سوال رکھیں گے. آج کا پہلا سوال وہ دبئی سے ہے, سعد اللہ خان صاحب نے پوچھا ہے, مفتی اسد اللہ شہباز صاحب جواب عنایت فرمائیں گے. سوال یہ ہے مصعب, میرے ساتھ ایک سکھ ڈرائیور کام کرتا تھا, اس کے 2 مہینے کے پیسے میرے ذمہ ہیں, بہت کوشش کی مگر اس کو کوئی پتہ نہیں ملا, اب میں ان پیسوں کا کیا کروں, صدقہ کر دوں یا کوئی اور حکم؟ دیکھیے, اگر تو یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اگر یہ پیسے سنبھال کر رکھ سکتے ہیں جی تو ان کو سنبھال کے رکھنا چاہیے, لیکن اگر ان کو یہ ہے کہ وہ شاید نہ ملے کبھی بھی جی تو ان کی طرف سے اتنی رقم صدقہ کر دے, اور پھر جب وہ اگر کبھی دوبارہ مل جائے تو اس سے پوچھ لے کہ بھی آپ کی طرف سے میں نے صدقہ کر دیا تھا, تو آپ کو اگر قبول ہے تو آپ ٹھیک ہے, وغیرہ ان کے حوالے یہ اپنی رقم الگ سے دوبارہ سے ان کو دیں گے, ٹھیک ہے, اور اس کا ثواب پھر ان کو مل جائے گا. اوکے, بہت بہت شکریہ. مزمل صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, اگر کسی کمپنی کا یہ اصول ہو کہ اگر 6 سال تک ہر ماہ 5,000 روپے دو گے تو 4 سال بعد 10 لاکھ روپے آپ کو ملیں گے, تو کیا یہ زائد رقم لینا جائز ہوگا یا سود میں شمار ہوگا؟ یہ انہوں نے اصل میں اس کی کوئی زیادہ تفصیل ذکر نہیں کی ہے جی, تو اگر بات فقط اتنی ہی ہے جتنی انہوں نے ذکر کی ہے, پھر تو یہ سیدھا سیدھا سود ہے جی, اور اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ پرائیویٹ فنڈ وغیرہ کی صورتیں اس طرح جی بیان جی کی جی جاتی جی ہیں, آف کورس, اور اگر وہ صورت ہے تو اس کو دوبارہ سے بیان کر کے دوبارہ مسئلہ پوچھنا چاہیے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. ناظر محترم, آپ سے درخواست یہ ہے کہ اپنا سوال آپ تمام اس کا پوری طرح سے اس کا ہر پہلو سے احاطہ کر کے لکھا کریں, اور تعبیر ایسی ہونی چاہیے کہ سوال بہت زیادہ لکھنے میں ورڈز اس کے بہت زیادہ نہ ہوں, بٹ سوال کی تعبیر ایسی ہو کہ اس چھوٹی سی تعبیر میں اس سوال کی جامعیت جو ہے وہ مفتیان کرام تک پہنچ جائے, تاکہ سوال کو سمجھنے میں سہولت رہے. اگلا سوال ہے, رضوان رانا صاحب پوچھتے ہیں, کتوں کا کاروبار کرنا یعنی انہیں فروخت کر کے نفع کمانا, یہ حلال ہے یا نہیں؟ دیکھیے, کتے کئی قسم کے ہوتے ہیں جی, ان میں سے جو مشہور قسمیں ہیں مثال کے طور پر حراست کے لیے جس کو قلب السید کہا جاتا ہے, قلب الماشیہ جی کہا جاتا ہے, قلب الحراسہ کہا جاتا ہے, یعنی بعض کتے ایسے ہوتے ہیں جو کہ شکار کے لیے رکھے جاتے ہیں جی, ان سے شکار کرتے ہیں, بعض ایسے ہوتے ہیں جن سے کھیتی باڑی کا حفاظت مقصود ہوتی ہے, بعض ایسی ہوتی ہے جس سے مال مویشی کی حفاظت مقصود ہوتی ہے, بعض کتوں سے گھر کی حفاظت مقصود ہوتی ہے, یہ اس کے مختلف منافع جی ہیں کتوں کے. اگر ان قسموں میں سے کوئی کچھ قسم ہے کتے کی تو اس کو بیچنا بھی جائز ہے اور خریدنا بھی جائز ہے اور رکھنا بھی جائز ہے, لیکن اگر ایسا کتا ہے جو محض آوارہ ہے یا وہ کاٹ کھانے والا کتا ہے تو پھر اس کو رکھنا بھی جائز نہیں ہے, اس کو خرید فروخت کرنا بھی جائز نہیں ہے. ہاں, البتہ اگر کوئی کتا ایسا ہے جس کے اندر تعلیم قبول کرنے کی صلاحیت موجود ہے, یعنی اگر اس کو سکھایا جائے تو سیکھ جائے گا, تو پھر اس کو بھی بیچا جا سکتا ہے اور اس کو بھی خریدا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. ہر کتے کی خرید و فروخت جائز نہیں, اور کچھ مخصوص صورتیں ہیں جن کا ذکر مفتی صاحب نے تفصیل سے فرما دیا ہے. مفتی محمد اویس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. قسمت اللہ صاحب سعودی عرب سے سوال کر رہے ہیں, جی اگر دانت کا روٹ کینال کیا جائے, پتہ نہیں یہ روٹ کینال کیا ہوتا ہے, اس کی وضاحت کیجیے گا, تو اس کے اوپر کپ لگایا جا سکتا ہے, نیز کیا غسل پر کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ مصعب بسم اللہ الرحمن الرحیم, روٹ کینال کے بعد اس کی سیفٹی کے لیے جو کور لگایا جاتا ہے یا کپ لگایا جاتا ہے وہ کپ لگانا جائز ہے. کپ لگانے کے بعد وہ دانت ہی کہیں سے شمار ہوتا ہے, تو جیسے دانت کے نچلے والے حصے میں پانی پہنچانا غسل واجب میں ضروری نہیں ہوتا,
तो ऐसे ही कप लगाने के बाद अब जब वो दांत का हिस्सा और पार्ट बन गया तो उसके अंदरूनी हिस्से में पानी पहुँचाना ज़रूरी नहीं है बल्कि ऊपर पानी डाल दिया जाए तो ये उसले वाजिब में काफ़ी हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद हमजा साहब अटक से पूछते हैं, अगर कोई शख्स मुंह पर मास्क पहनकर नमाज पढ़े तो हो जाएगी नमाज उसे? नमाज में चेहरे पर मास्क लगाकर नमाज पढ़ना ये मकरूह है जी, नापसंदीदा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया कि इंसान नमाज पढ़े और उसका चेहरा किसी कपड़े वगैरह से ढांपा हुआ हो, तो इसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अलबत्ता अगर किसी माकूल उज़र की बुनियाद के ऊपर मास्क लगाया जाता है, जैसे किसी को एलर्जी की बीमारी है, कपड़ा लगाया जाता है एलर्जी से बचने के लिए, तो उज़र की बुनियाद पर मास्क लगा कर नमाज पढ़ी जा सकती है, लेकिन नॉर्मल हालात में मास्क लगा कर नमाज पढ़ना ये कराहत से खाली है। बहुत बहुत शुक्रिया। और इसमें थोड़ी सी वजाहत और चाहूँगा कि सर्दियों में बस अगर लोग चादर लेते हैं सर्दी से बचने के लिए, तो उसमें भी वो चादर मुंह पर उन्होंने डाली हुई होती है नमाज के दौरान, तो इसका भी जी इसका भी हुक्म है, चाहे सर्दी की वजह से हो या किसी और वजह से। अलबत्ता अगर नज़ला हो बहुत ज़्यादा तो नज़ले की वजह से अगर कोई कपड़ा लगाया जा रहा है या रुमाल लगाया जा रहा है तो फिर ये चूँकि माकूल उज़र है, माकूल वजह है, तो फिर इसमें कराहत नहीं होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। और मर्द औरत का कोई फ़र्क नहीं? मर्द औरत का कोई फ़र्क नहीं है। आपने ये मसला कई मरतबा बताया गया है कि औरत के लिए नमाज में तमाम जिस्म को ढांपना ज़रूरी है, सिवाय अज़ा के चेहरे के। इसमें असल में मुख्तलिफ वजूहत हैं इस मकरूह होने की। एक मेन वजह यह भी है कि अगर मुँह के ऊपर या नाक के ऊपर कपड़ा लगाया जाता है, मास्क लगाया जाता है, तो कुरान मजीद की तिलावत करने में मुश्किल पेश आती है, रुक की अदायगी सही नहीं हो पाती, तो इसलिए फुकहा ने लिखा है कि मास्क लगाकर या कपड़ा लगाकर नमाज ना पढ़ी जाए, क्योंकि तिलावत की जो अदायगी है, हरूफ को सही मखारिज अदा करना है, वो नहीं हो पाता। और ऐसे ही मदूसियों के साथ भी मुशाबहत है कि उनके नमाज पढ़ने का या इबादत का जो तरीका है वो भी इसी तरीके से है, मुशाबहत की वजह से भी मना किया गया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जज़ाकुल्लाह। इसमें थोड़ी सी मैं आपको ज़हमत और दूंगा, आप तंगी ना हो जाएं कि बार बार वही सवाल, किसी पब्लिक प्लेस में अगर खातून नमाज पढ़ती तो वहाँ तो चेहरा ढांप के ही पड़ेगी या वहाँ भी चेहरा खोलेगी? जी पब्लिक प्लेस जैसे पार्क वगैरह वहाँ जी अगर वहाँ पर पढ़ती है तो इस माकूल यूज़र की बुनियाद के ऊपर लगा सकते हैं। ये भी यूज़र है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जज़ाकुल्लाह। अगला सवाल है मोहम्मद शमऊन साहब दुबई से पूछते हैं, मगरब की अजान के बाद कितने मिनट तक नमाज पढ़ सकते हैं, यानी मगरब की नमाज कब कज़ा शुमार होती है? हदीस शरीफ में आता है कि मगरब की नमाज का जो इब्तदाई वक्त है वो सूरज के ग़ुरूब होने से शुरू होता है, अलबत्ता उसका जो इंतहाई वक्त है वो शफक के गायब होने तक रहता है। जैसे शफक गायब हो गई तो मगरब का वक्त ख़त्म हो गया जी। हदीस में शफक के लफ्ज़ आता है, अब शफक का माना क्या है, उसकी वजाहत क्या है, तो इसमें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अबू यूसुफ़ रहमतुल्लाह अलैह का कुछ इख्तलाफ़ है। इमाम अबू यूसुफ़ और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि उफ़ के ऊपर एक सुर्खी आती है, जब तक वो सुर्खी बाकी है तो मगरिब की नमाज के वक्त भी बाकी है, जैसे वो सुर्खी गायब हो गई तो मगरिब की नमाज के वक्त भी ख़त्म हो गया। लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस सुर्खी के गायब होने के बाद सफ़ेदी आती है, जब तक वो सफ़ेदी बाकी रहेगी उफ़ के ऊपर तो उस वक्त तक मगरिब की नमाज का वक्त बाकी है, और जैसे ही वो सफ़ेदी गायब हो गई तो मगरिब की नमाज का वक्त भी ख़त्म हो गया। तो एहतियात इसी में है कि जो सुर्खी के गायब होने से पहले ही मगरिब की नमाज़ पढ़ ली जाए। अलबत्ता अगर कोई माकूल उज़र हो कि इंसान सफ़र में है या कोई और वजह है कि जिसकी वजह से सुर्खी से पहले मगरिब की नमाज़ पढ़ना मुमकिन नहीं है, तो फिर इसको मखर करके सफ़ेदी के गायब होने से पहले भी पढ़ा जा सकता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती असदुल्लाह शहबाज़ हमारे साथ मौजूद। अगला सवाल उनकी खिदमत में है और सवाल पूछा है उम्मे इदरीस साहेबान हसन से, क्या खटमल ये और हशरात जो भी होते हैं बस अगर तंग होता है इंसान उनसे तो उनको गर्म पानी से जलाकर मारा जा सकता है? देखिए कोशिश तो ये करनी चाहिए कि उनको किसी और दवाई वगैरह से भगाया जाए या मारा जाए, लेकिन अगर दूसरी कोई सूरत मुमकिन ना हो या उससे इसका खात्मा ना होता हो तो पानी गर्म करके डालने में भी कोई हर्ज नहीं है, उसको भी डालकर और उसको मारा जा सकता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल है फरूख इस्लाम साहब का बांग्लादेश से, कोई लड़की जिसकी उम्र 22 साल हो और पढ़ी लिखी हो, अगर वो अपनी मर्जी से किसी शादीशुदा मर्द से बगैर वालिदैन की मर्ज़ी की शादी कर ले तो क्या ये निकाह मुनाकिद हो जाएगा या नहीं? देखिए ऐसा करना तो उसको नहीं चाहिए जी, क्योंकि वालिदैन की रजामंदी से ही रिश्ता करना चाहिए और उसी रजामंदी से ही निकाह करना चाहिए। हमारे मशरिकी माशरे में इस तरह लड़की का अपनी मर्ज़ी से शादी करना ये बहुत ही मायूब समझा जाता है,
लेकिन क्योंकि वो आकिल बालिग है और उसको इख्तियार बहरहाल शरीयत ने दिया है, तो अगर उसने निकाह कर लिया तो निकाह मुनाकिद हो जाएगा उसका। कुफ्र की शर्त? जी हाँ, कुफ्र तो है जब, यानी उसका हम पल्ला हो, ठीक है, ऐसा ना हो कि किसी घटिया खानदान के शख्स से शादी कर ले, अगर हम पल्ला है तो फिर उसका निकाह मुनाकिद हो जाएगा। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये एक बड़ा मसला है, बस औकात ये जो होता है ना कि आकिल बालिग है सिर्फ इसी शर्त को देखते हैं, अगली सारी चीज़ों को इग्नोर कर दिया जाता है, इसमें भी इतनी आज़ादी उस तरह से नहीं जिस तरह आपने फरमाया कि बराबरी शर्त है। जी अगर बराबरी है, कुफ्र है, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है ख़ानदान में, तो फिर ठीक है, अदरवाइज़ ठीक नहीं होता। बहुत शुक्रिया मुसाब। अगला सवाल है अब्दुल मुख्तदिर साहब सहारनपुर से पूछते हैं, हुकूमत की तरफ से लड़की के निकाह पर 50,000 रुपये दिए जाते हैं जिसके लिए फॉर्म फिल करना पड़ता है, अगर एक शख्स गरीब है और उसकी लड़की का निकाह इस स्कैम से पहले हो चुका था, क्या अब वो शख्स हुकूमत से ये पैसे ले सकता है जिसके लिए उसे निकाह की तकरीब में शिरकत करनी होगी जो हुकूमत की तरफ से मुनाकिद की जाती है? देखिए, इसमें जो हुकूमत पैसे देती है वो लड़कियों का निकाह करने के लिए देती है जी। ऐसा नहीं है कि पूरी ज़िंदगी में जितने भी निकाह हुए हैं सब के लिए पैसे हुकूमत से मंजूर करा लिए जाएँ, अगर ऐसा करेंगे तो ये हुकूमत के साथ धोखा होगा जी। तो ये धोखा करना जायज़ नहीं है, उन्होंने अगर सहूलत एक दी है तो उस सहूलत को उसी हद तक रखना चाहिए जिस हद तक उन्होंने गुंजाइश दी है, उसको इधर उधर खींचतान कर नहीं ले जाना चाहिए। हाँ, अलबत्ता अगर हुकूमत ने ऐलान ही इसी तरह किया है कि अगरचे वो पहले शादी कर चुकी हों फिर भी हम देंगे, तो फिर ठीक है, फिर ले जा सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा उमूमन होता नहीं है तो लिहाजा ऐसा करना जायज़। बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती मोहम्मद उवैस साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अगला सवाल उनकी खिदमत में। मुज़म्मिल साहब इंडिया से पूछते हैं, अगर इशा के वितर जो हैं वो पहले पढ़ लें और सुन्नतें बाद में कर लें, अदा कर लें, तो ठीक है ये तरीका? जो मुतवारिस और सुन्नत तरीका है वो ये है कि इशा के बाद सबसे पहले सुन्नत अदा की जाए और सुन्नतों के अदा करने के बाद वितर पढ़ी जाए, तो पहले वितर पढ़ना और उसके बाद सुन्नतें पढ़ना ये खिलाफ सुन्नत अमल है। ठीक है, अलबत्ता अगर किसी माफूल उज़र की बुनियाद पर किया जा रहा है, जिस मसावकात इंसान जल्दी में होता है और इस बात का अंदेशा होता है कि अगर सुन्नतें पढ़ी गई तो वितर रह जाएंगी जो कि वाजिब है जिस इंसान सफ़र के अंदर हो, तो इस माफूल वजह की बुनियाद पर पहले उसने वितर अदा की और फिर बाद में जब उसको वक्त मिला तो उसने सुन्नतें अदा कर ली, तो फिर इसको हम खिलाफ सुन्नत नहीं कहेंगे क्योंकि एक उज़र की बुनियाद पर है। लेकिन नॉर्मल हालात में जो तरतीब है वो यही है कि पहले सुन्नतें अदा की जाएँ फिर वितर पढ़ी जाए। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल हमसे पूछ रहे हैं शेख साद साहब, क्या सुन्नत में सूरतों की तरतीब आगे पीछे हो सकती है, मसलन पहली रकत में सूरह नास और दूसरी रकत में सूरह कौसर या इस तरह से कोई और सूरह? जी, फ़राइज़ और वाजिबात की जहाँ तक बात है तो फ़राइज़ वाजिबात में कुरान मजीद में सूरतों की जो तरतीब रखी गई है उसी तरतीब को सामने रखकर पढ़ना ये सुन्नत अमल है, उसके खिलाफ करना ये मकरूह है। लेकिन जहाँ तक सुन्नत और नौफिल की बात है तो सुन्नत और नौफिल के अंदर फुकहा ने इस बात की इजाज़त दी है कि उस तरतीब की रियायत ना की जाए, तकदीम और तखीर की जा सकती है, लेकिन अफजल सुन्नत नाफिल में यही है कि उसी तरतीब को सामने रखते हुए जो कुरान मजीद में मशहूर है उसी तरह पढ़ा जाए, तो ये ज़्यादा अफजल और बेहतर तरीका है। बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल हमसे पूछा है सूफ़ी मोहम्मद साहब ने, ठीक है ये छोड़ना, राज मोहम्मद साहब से ये सवाल इंशाल्लाह करके प्रोग्राम में शामिल करने की, बल्कि परसों के प्रोग्राम में शामिल करने की कोशिश करें। राज मोहम्मद साहब दुबई से पूछते हैं, अगर 2-3 आदमी जुमे की नमाज बगैर अजान के पढ़ लें तो हो जाएगी नमाज उनकी जब अजान और खुतबा देना पड़ेगा? ये जुमे की नमाज के सही होने के लिए, जमात के सही होने के लिए एक बुनियादी शर्त ये भी है कि इमाम के अलावा कम से कम 3 मुक्तदी हों। ठीक है, अगर इमाम के अलावा 3 मुक्तदी हैं तो फिर जुमे की नमाज तो सही हो जाएगी। अलबत्ता जहाँ तक अजान की बात है तो अगर उस इलाके में उस महल्ले में अजान एक मरतबा कही जा चुकी है तो उसी अजान पर इतफाक़ करते हुए जमात करवा सकते हैं, और लेकिन अगर एक मरतबी अजान ही कही गई उस महल्ले में और इन्होंने भी अजान नहीं की, नमाज तो हो जाएगी लेकिन अजान के छोड़ने का गुनाह होगा क्योंकि इन्होंने एक सुन्नत पर अमल नहीं किया। जी ठीक है, तो खुतबा? जी खुतबा इन्होंने पढ़ा होगा, खुतबा तो ज़रूरी है उसके लिए। जी ठीक है, ये भी जो अजान को ज़रूरी नहीं समझ रहे तो ऐसा ना खुतबा ही बिल्कुल छोड़ दो। अजान का मसला पूछा था तो ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। सादिया साहिबा जापान से पूछ रही हैं सवाल, सुना कि घर में अगर ज़रूरत से ज़्यादा सामान यानी बर्तन बिस्तर वगैरह हों तो 1 साल तक बगैर इस्तेमाल के पड़े रहने से उन पर ज़कात वाजिब फ़र्ज हो जाती है, क्या ये बस है? जी ये बात तो दुरुस्त नहीं है कि अगर ज़रूरत से ज़ायद सामान हो और इतना हो कि 52.5 तोले चांदी के मालिक की बकदर हो तो उस पर ज़कात होगी। अलबत्ता अगर इतना माल यानी 52.5 तोले चांदी की मालियत की बकदर या उससे ज़्यादा है
तो कुर्बानी की जिम्मेवारी होगी, ज़कात वाजिब नहीं होगी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती रसूल शहबाज साहब की खिदमत में अगला सवाल है, और सवाल हमसे पूछा है अब्दुल्ला साहब, अब्दुल्ला बुज़दार साहब ने, क्या लड़कियां फैशन डिज़ाइनर का कोर्स कर सकती हैं? फैशन डिज़ाइनर का कोर्स का मतलब होता है कि सिलाई कढ़ाई का जी, और कपड़ों के मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ाइन बनाने का कोर्स करना, तो अगर यही मतलब है और उमूमन यही मतलब लिया जाता है तो फिर ये कोर्स करने में तो कोई हर्ज नहीं है। हाँ, अलबत्त ऐसे कपड़े सिलाई करना जो नीम बरहाना हो या उसमें जो शरी लिबास है उसके उससे हट कर हो तो फिर उसको नहीं सीना चाहिए, वो सीना तो जायज़ नहीं है। अलबत्त अगर सिलाई कढ़ाई का काम सीखती हैं, कोर्स करती हैं, तो कोई हर्ज नहीं उसमें। बहुत बहुत शुक्रिया। फरमान हाशमी साहब का सवाल, क्या मर्द के लिए रक्स करना जायज़? मर्द के लिए रक्स करना, खुद जो रक्स है बेशक उसके अंदर गाना भी ना हो, बाजा भी ना हो, कुछ भी ना हो, महज रक्स ये लाहो लाइब भी है और शियार कुफार भी है, कुफार का काम भी है, तो लिहाजा इन दो वजूह से फोकहा ने मना किया है कि मर्दों को रक्स भी नहीं करना चाहिए बेशक उसके साथ गाना ना हो, तो लिहाजा ये जायज़ नहीं है। आप सल्लम की मशहूर रिवायत है, आपने फरमाया कि कुल्लु लहविल मुस्लिम हराम इल्ला सलासा, तीन चीज़ों के अलावा हर किस्म का लहव जो है ना वो मुसलमान के लिए हराम है, उनमें से एक मुलाबतहु अहलहु, अपनी बीवी के साथ दिल लगी करना, और दूसरा तादीबहु फरसहु, अपने घोड़े को तदरीब देना यानी उसकी तालीम करना और उसको सिखाना, और तीसरा जो है अपने रमियहु बिकौसिही कि अपने तीर कमान के ज़रिए से तीरंदाजी करना, ये तीन चीज़ों की तो इजाज़त दी है, उसके अलावा बकिया हर जितने भी लाह लाभ होते हैं उनसे मना किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कुछ और भी दूसरी रिवायत में है लेकिन बहरहाल ये जो डांस है ये उसके अंदर बहरहाल नहीं है, तो इसके इस्तिस्ना नहीं है, ये करना जायज़ नहीं। जायज़। बहुत बहुत शुक्रिया। इबन आदम साहब इंडिया से पूछे हैं, सवाल उनका बड़ा इंटरेस्टिंग इसलिए है कि गुज़िश्ता जब से ये न्यूज़ीलैंड का सामना हुआ उसके बाद से बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुई है ये इस्तिलाह, जिसकी वजाहत पूछ रहे हैं बहुत सारे हमारे मुस्लिम ममालिक के जो जिम्मेदारान हैं, वज़राए आज़म हैं, उन्होंने ये लफ्ज़ बोलकर ये इस्तिलाह इस्तेमाल करके स्टेटमेंट्स दी हैं और पूरी दुनिया से मुतालबा किया है कि इसका खात्मा होना चाहिए। पूछ ही रहे हैं, वो इस्तिलाह ये है कि इस्लामोफोबिया, ये इस्तिलाह बहुत इस्तेमाल हुई है, क्या है इस तरह का मतलब क्या है? इस्लामोफोबिया का मतलब, इस्लाम का मतलब तो इस्लाम है, वो तो कोई मसला नहीं है। फोबिया जो है ना यूनानी लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है डरना या खौफ, हिरास, इस्लाम हिरासी इसको कहा जाता है, इस्लाम हिरासी। और इसके मतलब दो बयान किए जाते हैं, एक मतलब तो ये बयान किया जाता है कि किसी शख्स को खुद इस्लाम से खौफ होता है कि इस्लाम पूरी दुनिया में फैल जाएगा और लोग मुसलसल इस्लाम कबूल कर रहे हैं और ये इस्लाम की तरक्की उसको भाती नहीं है, इस वजह से वो इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई इकदाम करता है, एक तो ये मतलब लिया जाता है। दूसरा ये है कि वो ऐसी बातें करते हैं इस्लाम के ख़िलाफ़ कि लोगों के दिल के अंदर इस्लाम के मुतालिक नफ़रत पैदा हो जाए, यानी लोगों के दिलों में इस्लाम से नफ़रत पैदा करना, ये इस तरह की बातें करते हैं, ये बातें कर कर के ताकि लोग इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो जाएं और उनको ज़दोकोब करें, पिटाई करें या मुख्तलिफ़ किस्म के हथकंडे उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करें, तो इसका नाम इस्लामोफोबिया होता है, यानी किसी के जहन पर इस्लाम का भूत सवार हो जाना कि ये हमें खा जाएगा, ये हमें मार देगा, ये हमें नुकसान देगा, तो इसको कहा जाता है ये इस्लामोफोबिया है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। यानी इस्लाम का भूत सवार, इस्लाम की एक दहशत, इस्लाम के खिलाफ सही है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल है और वो सवाल मुफ्ती मोहम्मद उवैस साहब की खिदमत में जाने से पहले आप ही की खिदमत में, मुआज़ साहब कराची से पूछते हैं, क्या रेस्टोरेंट में खाने के लिए या फैमिली पार्क्स में सैर व तफरी के लिए जाना जहाँ मखलूत माहौल होता है और ख़वातीन बेपर्दा भी होती हैं जायज़ होगा या नहीं होगा जायज़? ये गालिबन सिर्फ मर्दों के लिए पूछ रहे हैं कि मर्द ऐसे मखलूत माहौल में जहाँ ख़वातीन भी वहाँ घूम रही हैं, मर्द भी वहाँ घूम रहे हैं, मखलूत माहौल है, वहाँ जाएँ या ना जाएँ, तो ज़ाहिर है जहाँ बेपर्दगी है और बेपर्दगी से बचना मुमकिन नहीं है तो नहीं जाना चाहिए। अलबत्त अगर रेस्टोरेंट तो उमूमन ऐसे होते हैं जहाँ फैमिली सिस्टम अलग होता है और मर्दों का अलग होता है तो बाकायदा वहाँ पर्दा भी होता है, आड़ भी होती है, कम अज़ कम आड़ ना भी हो तो जगह बहरहाल अलग होती है, अगर ऐसी सूरत हाल है तो वहाँ तो जाना जायज़ है, लेकिन अगर बिल्कुल मिक्स ही है, इसको भी कहीं किसी न किसी के साथ जाके बैठना पड़ेगा तो और इसकी नज़रें बच नहीं सकेंगी इस हराम काम से, तो फिर वहाँ नहीं जाना चाहिए। ठीक है,
नहीं जाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि बहुत सारे इम्पोर्टेंट एरियाज होते हैं, पार्क्स होते हैं, रेस्टोरेंट्स होते हैं, वहाँ पे ओनली फैमिली होता है पूरा इन्वायरमेंट। लेकिन फैमिली का मतलब ये होता है कि अब मिसाल के तौर पर एक फैमिली है, उसमें एक दो मर्द हैं, बाकी औरतें हैं, तो वो उन मर्दों के लिए बाकी लोगों की फैमिलीज की तरफ देखें तो ऑफकोर्स जायज़ नहीं होगा। बिल्कुल जायज़। ये जो एक यानी इसकी बुनियाद पे हम लोग बसों का धोखा खा जाते हैं कि वहाँ तो बेपर्दगी नहीं है कि सिर्फ फैमिली है, इस पे भी थोड़ी सी वो असल में जो फार फैमिली लिखा होता है वो इस वजह से कि जाहिर है जो अपनी माँ बहन बेटी के साथ आया हुआ है तो वो कोई ऐसी नाजेबा हरकत नहीं करेगा जिससे दूसरों को तकलीफ हो, इसलिए उन्होंने फार फैमिली कर दिया है। वरना उसका मतलब ये नहीं होता है कि यहाँ जो भी हैं सारे एक ही खानदान के लोग हैं, लिहाजा हर एक दूसरे की तरफ देखते रहें, ये देखना तो बहरहाल जायज़ नहीं है। अगर वो फार फैमिली भी है तब भी अपनी नज़रों की हिफाजत करना वहाँ ज़रूरी होगा। और ऐसा अगर मिक्स गैदरिंग है, उमूमन यही होता है फार फैमिली का, या हमारे माशरे में तो आजकल ये है कहीं से भी कोई भी अब औरत पकड़ के साथ ले जाओ और साथ पांच सात लड़के चले जाओ तो फार फैमिली बन जाता है, तो ये तो जायज़ नहीं। आजकल बाज़ जगह इसकी पाबंदी भी लगाई है उन्होंने कि वो बाकायदा निकाह नामा भी देखते हैं जी, ऑफ कोर्स। तो मेरे भी निकाह नामा दिखाओ भी आप वाकईतन मियाँ बीवी हैं भी कि नहीं है, या आपके बच्चे हैं कि नहीं है। अगर ऐसी पाबंदी है तो वहाँ इतनी तो गुंजाइश होगी कि आदमी चला जाए और किसी एक तरफ जाके बैठ जाए और वहाँ फितने का खदशा नहीं होगा, लेकिन ये मतलब नहीं है कि वहाँ जाके दूसरों की ख्वातीन को देखना शुरू करें। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और सवाल है, और वो सवाल मैं ले ही लेता हूँ, बट साहब का है। एक बंदा हमारे साथ रहता है, जब हम उसे सलाम करते हैं जवाब कभी नहीं देता वो, ना उसने कभी खुद से सलाम किया है, अब हमने भी तंग आकर उसे सलाम करना छोड़ दिया है, ठीक किया? नहीं जी, ये ठीक नहीं किया। आपको सलाम करते रहना चाहिए, वो उनकी मर्ज़ी है कि जब वो सलाम जवाब देते हैं तो दें, नहीं देते नहीं दे दें। हदीस में सराहतन आया है कि बादियो बिस्सलाम बरी मिनल किब्र, कि जो शख्स सलाम से इब्तिदा करता है वो किब्र से बरी होता है, उसके अंदर तकब्बुर नहीं है। तो आपको ये काम करते रहना चाहिए, वो इंशाल्लाह एक ना एक दिन उनके दिल में आ जाएगी और वो भी जवाब देना शुरू कर देंगे इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मुसाब, जज़ाकुमुल्लाह। और अगला सवाल मुफ्ती मोहम्मद उवैस साहब की खिदमत में लेकर जाऊँगा। सवाल पूछा हिना साहिबा ने मुंबई से, ज़कात 52.5 तोला चांदी की कीमत खरीद का एतबार है या कीमत फरोख्त का? बार बार ये सवाल हो चुका है। बाय द वे, अगर कीमत फरोख्त का एतबार है तो हमारे यहाँ चांदी की कीमत आधे दाम मिलती है, तो ज़कात किस एतबार से हो? ज़कात में कीमत फरोख्त का एतबार होता है, अलबत्ता कीमत फरोख्त कस्टमर के एतबार से और दुकानदार के एतबार से मुख्तलिफ होती है। जो दुकानदार होता है उसका जो रेट होता है वो ज़्यादा होता है, होते ही जब अब मार्केट में सोना खरीदने के लिए जाते हैं तो उसकी कीमत कुछ और होगी, वैल्यू कुछ और होगी। लेकिन जब वही सोना कि जिसको कस्टमर लेकर आए दोबारा बेचना चाहे मार्केट में जाकर, तो उसकी कीमत उससे ज़रा कम होती है जी। तो अब दोनों के लिए कीमत फरोख्त मुख्तलिफ होगी। दुकानदार के लिए कीमत फरोख्त का माना यह है कि जिस कीमत के ऊपर वो आगे कस्टमर को बेच रहा है जी, तो ज़कात में उसी एतबार से कैलकुलेशन करेगा। और कस्टमर के लिए वो रेट नहीं होगा कि जो आमतौर पर अखबार में आता है, बल्कि जब ये मार्केट में जाता है तो मार्केट में जिस कीमत पर इससे दुकानदार ख़रीदता है तो वो इसकी कीमत फरोख्त होगी, उसके अतबार से इस ज़कात की कैलकुलेशन करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल हमसे पूछा है सईद मोइनुद्दीन साहब ने जद्दा से, मेरा घर तकरीबन 30 लाख का है, आधे घर में खुद रहता हूँ और आधे किराए पर दिया हुआ है, ज़कात हो? जी, घर का वो हिस्सा वो पोर्शन जो किराए पर दिया गया है तो जो किराया आ रहा है तो उसको ज़कात की हिसाब के वक्त कैलकुलेशन करके उसको ज़कात में शुमार करेंगे। लेकिन जो मकान है तो मकान के ऊपर ज़कात नहीं है, मकान के ऊपर ज़कात नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल कुद्दूस साहब डेरा इस्माइल खान से पूछते हैं, मेरी ज़मीन में दरख्त है, इसे मैं बेचना चाहता हूँ, तो क्या उसकी ज़कात अदा करूँ या उशर? दरख्त के ऊपर उशर वाजिब नहीं होता, अलबत्ता अगर दरख्त को लगाया गया है और उसकी देखभाल की जा रही है, या खुदरो दरख्त है उसकी देखभाल की जा रही है, पानी वगैरह लगाया जा रहा है और मकसद ये है कि इसको काट कर आगे बेचा जाएगा या अपने इस्तेमाल में लाया जाएगा तो जी रोशन होगा। लेकिन अगर सिर्फ सायदार साय हासिल करने के लिए बनाया गया है या उसको वैसे ही लगाया गया है, मकसद बेचना नहीं है, अपने इस्तेमाल में लाना नहीं है, तो सूरत में दर्द रोशन नहीं है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल है और वो सवाल हमसे पूछा है अब्दुलरहमान साहब ने, कश्मीर पर जंगल और पहाड़ पर कब्जा कर लेना और इलाके के दूसरे अफराद को मवेशी वगैरह न चराने देना शरीर लिहाज से ठीक है? ये अगर जंगल का वो हिस्सा अगर उस इलाके से उसकी ज़रूरियात वाबस्ता नहीं है और ना ही किसी की मिल्कियत में है तो शरीयत की सलाह में इसको अर्ज़ मवाद कहा जाता है, जिसका हुक्म ये होता है कि जो हुकूमत है हुकूमत की इजाज़त के बगैर उसके ऊपर किसी का कब्ज़ा करना, तसरुफ करना और अपने इख्तियार में लाना जायज़ नहीं होता। हाँ, अलबत्ता अगर गवर्नमेंट इजाज़त देते या उस इलाके का जो बड़ा है गवर्नमेंट की तरफ से मुकर्रर है वो जिसको इजाज़त दे दें तो फिर वो उसका मालिक बन जाता है।
लेकिन अगर वो इलाका ऐसा है कि उससे इलाके वालों की ज़रूरियात वाबस्ता हैं, जैसे वहाँ पर जानवर चराए जाते हैं या करीम कब्रिस्तान वगैरह है या कोई और आले इलाके की ज़रूरियात वाबस्ता है, तो उस सूरत में तमाम इलाका वालों का उसमें इख्तियार होगा, किसी एक उस पर मालिकाना तसरुफ करना और उसका मालिक बन जाना ये जायज़ और दुरुस्त नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया जज़ाकुल्लाह साहब। निज़ामुद्दीन मेहमान साहब, आपका सवाल आ चुका है लेकिन इस सवाल के इस प्रोग्राम के मुताल्लुक इस तरह से नहीं है, मुताल्लुक कीजिए। यासिन खान साहब, नो करने ये मतलब यही है। तो मैं मुफ्ती असदुल्लाह शाहबाज़ साहब की खिदमत में जाऊंगा। ज़रखा कयूम साहब पूछती हैं सवाल, इंसान के फौत होने के बाद उसकी जायदाद में किस किस का हिस्सा होता है? उसकी माँ, बेवा, दो बेटियाँ और दो बेटे हैं। दो सवाल अलग अलग हैं या एक है ये समझ में नहीं आया। अगर पहला है कि इंसान के फौत होने के बाद जायदाद में किस किस का हिस्सा होता है, ये तो बहुत ज़्यादा इसके वरसा हैं, यानी तीन किस्म के वरसा मशहूर हैं, ज़वील फ़ुरूज होते हैं, असबात होते हैं, ज़वील अरहाम होते हैं, फिर ज़वील फ़ुरूज के 12 अफराद हैं, असबात में बहुत सारे हैं, फिर ज़वील अरहाम में बहुत सारे हैं, वो तो पूरी डिटेल है। अलबत्ता ये जो इन्होंने लिखा है कि माँ है और बेवा है, दो बेटियाँ हैं, दो बेटे हैं, तो ये एक मखसूस सूरत है, क्यों इस सूरत में माँ को छठा हिस्सा मिलेगा, इनकी जो मैयत की जो माँ है उसको छठा हिस्सा मिलेगा और जो बेवा है उसको आठवां हिस्सा मिलेगा और बाकी जितना माल होगा बेटे बेटियों में तकसीम हो जाएगा, बेटे को दुगना और बेटी को सिंगल, ये तकसीम हो जाएगा, उसका तरीका ये होता है। बहुत बहुत शुक्रिया। हाजी नेमत चमन चमन से हाजी नेमत साहब का सवाल है, ये हाजी नेमत चमन साहब नाम है, आई डोंट नो, कहते हैं क्या दो सजदों के दरमियान कोई दुआ होती है, जो दरमियान वाला इनकी हालत होती है दरमियान की, अगर होती है तो बड़ा मेहरबानी बता दीजिए। जी हाँ, दो सजदों में दुआ होती है, नफल नमाज़ों में अमूमन दुआ मांगी जाती है, फ़राइज़ में भी अगर कोई आदमी मांगना चाहे तो ममनू बहरहाल वो नहीं है, वो मशहूर दुआ है अल्लाहुम्मा अग़फिरली वरहमनी वजबुरनी वहदिनी वरज़ुकनी, ये अल्फाज़ हैं उसके, बाज़ रिवायत के अंदर वआफ़िनी भी उसके साथ मिलाया हुआ है, बाज़ में वरफ़ानी भी है उसके साथ, और अगर कोई छोटी सी दुआ मांगना चाहता है तो अकल्लुमा युकालो कहता है रब्बी अग़फिरली रब्बी अग़फिरली, ये भी कहा जा सकता है, तो ये अल्फाज़ उसके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इस्माइल खान से हाथी गुल साहब पूछती हैं, अजान और नमाज के वक्त में क्या फ़र्क है? मुसाब असर की नमाज का वक्त 4 बजे शुरू होता है मगर अजान 5 बजे हो रही होती है, इस क्या कोई औरत अजान से पहले नमाज पढ़ सकती है? लेकिन वक्त शुरू होने का मतलब तो ये होता है कि उस नमाज को पढ़ने का टाइम शुरू हो गया। मिसाल के तौर पर जोहर है तो जैसे ही सूरज का जवाल होता है यानी मगरिब की तरफ ढलता है सूरज, तो जोहर नमाज पढ़ने का वक्त शुरू हो गया। अब उसके बाद बाज़ मसाजिद में तो यूँ होता है कि उसी वक्त अजान देकर और नमाज़ पढ़ लेते हैं, और बाद में ये होता है कि उसकी देर ताखिर से मसलन 1 घंटा, आधा घंटा, 1.5 घंटा बाद में अजान देते हैं, तो वो अजान इसलिए होती है ताकि लोगों को इत्तला कर दें कि नमाज़ पढ़ने के लिए आ जाओ। फिर उसके बाद जब मस्जिद में लोग होते हैं उनके लिए इकामत कह दी जाती है कि आप लोग खड़े हो जाओ, नमाज जमात शुरू होने वाली है। तो अजान लोगों को बताने के लिए है और वक्त दाखिल उससे पहले हो जाता है, तो ये दोनों में फ़र्क है। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मुसाब। और दूसरी बात कि औरत अजान से पहले नमाज पढ़ सकती है? नहीं पढ़ सकती, पढ़ सकती है, वक्त अगर हो गया है तो औरत हो मर्द हो नमाज पढ़ सकता है, लेकिन मर्द के लिए जमात से नमाज पढ़ना ये ज़्यादा बल्कि सुन्नत मौकदा है, वाजिब के करीब है, उनको जमात के साथ पढ़नी चाहिए। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती मोहम्मद साहब तशरीफ़ ले आए हैं, उनकी खिदमत में सवाल है हाफिज़ ज़ियाउल्लाह साहब का गुजरात से, हमारे गाँव की मस्जिद के साथ मदरसा है, क्या मदरसे की छत पर बाजमात नमाज पढ़ सकते हैं? क्या वहाँ नमाज पढ़ने से उतना ही सवाब मिलेगा जितना मस्जिद के अंदर पढ़ने से मिलता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जमात मस्जिद ही में पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए, नमाज बा जमात के लिए मस्जिद ये शायर इस्लाम में से है और शुरू से मुतवारिस तरीका यही चला आ रहा है। ठीक है, खारिज मस्जिद में किसी मजबूरी की बिना पर जमात करवाई जा सकती है और जमात का सवाब मिलेगा लेकिन मस्जिद का सवाब नहीं मिलेगा। ठीक, तो मदरसे की छत पर जमात का मामूल बना लेना ये ठीक नहीं है। हाँ, कभी किसी मजबूरी के बिना पर मस्जिद की जमात चली जाए और उसमें शिरकत मुश्किल हो जाए तो फिर जमात करवा सकते। जज़ाकअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। रावलपिंडी से मोहम्मद मुबशिर साहब पूछते हैं, मस्जिद की छत के ऊपर इमाम साहब के लिए घर बना सकते? मस्जिद तामीर होने से पहले ही शुरू ही से अगर नियत कर ली गई हो कि मस्जिद के ऊपर इमाम साहब का मकान बनाया जाएगा तो बना सकते हैं, लेकिन मस्जिद बन जाने के बाद अगर कोई चाहे कि छत पर इमाम साहब का मकान बनाया जाए तो ये जायज़ नहीं है। ठीक है, तो ये मस्जिद के बाकी अहाते के लिए भी? जो जगह मस्जिद के लिए मुख्तस है जहाँ नमाज पढ़ी जाती है तो वो जब एक दफ़ा मस्जिद बन गई तो वो अब क़यामत तक मस्जिद रहेगी, उसमें फिर कोई और तसर्रुफ़ करना
اور کچھ جگہ کو گویا منہدم کر کے کوئی اور چیز اور چیز بنانا اور گویا جماعت اور نماز کے لیے اسے معطل قرار دینا یہ ٹھیک نہیں. جی ٹھیک ہے, جزاکم اللہ. پدم شکریہ. اسرار خان صاحب شارجہ سے پوچھتے ہیں, یہاں عرب امارات میں اکثر مساجد کے آئمہ کرام کے کرتے اور ازار وغیرہ ٹخنوں سے نیچے ہوتے ہیں, ایسی صورت میں ان آئمہ کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا ہے؟ آپ کو چونکہ ایسا کوئی امام جو پوری طرح شریعت کا پابند اور متبع سنت ہو وہ مہیا نہیں ہے, اور اکثر آئمہ ایسے ہی ہوتے ہیں, تو جماعت سے نماز پڑھنے کی تاکید اتنی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کے خلاف شرع امور میں مبتلا ہو تو بھی اسی کے پیچھے نماز پڑھی جائے, جماعت نہ چھوڑی جائے. جزاکم اللہ بہت بہت شکریہ. حافظ محمد اسلم صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, پلنگ کے اوپر جو سپنج گدہ کا گدہ ہوتا ہے کیا اس کے اوپر نماز ہو جاتی ہے؟ اگر نہیں ہوتی تو میری اہلیہ نے تقریباً 2 سال نماز انجانے میں اس طرح سے پڑھی ہے, اب اس کا کیا ہوگا؟ اصولی طور پر اس کا جواب یہ ہے کہ آپ سجدہ کسی ایسی جگہ پر کریں کہ جو دبتی ہی چلی جائے, اور کسی جگہ بھی وہ ٹک کر اپنا پورا سر کا اعتماد اس پر نہ ہو سکے تو وہاں سجدہ نہیں ہوتا. گدہ اگر اتنا موٹا ہے اور اتنا نرم ہے کہ آپ سجدہ کریں تو سر دھنستا ہی چلا جائے تو وہاں سجدہ نہیں ہوگا, لیکن اگر گتا پتلا ہے اور نیچے اس کے لکڑی ہے, تخت ہے, کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ تھوڑا سا سر دبائیں گے تو ٹک جائے گا, تو ایسی صورت میں نماز ہو جاتی ہے. تو اس کو پیش نظر رکھ کر اہلیہ کی نمازوں کا فیصلہ کر لیا جائے. جی, جزاکم اللہ. بعض گدے سخت ہوتے ہیں, ان میں تو کوئی اشکال کی بات نہیں ہے, نماز ہو جاتی ہے, لیکن جو بالکل نرم گدہ ہوتا ہے تو اس کی پھر موٹائی کتنی ہے, وہ باریک ہے یا بہت موٹا ہے, اور موٹا ہے تو کتنا موٹا ہے, سر اس پر رکھنے سے دستہ ہی چلا جائے تو سجدہ نہیں ہوگا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال ہے, وہ ہم سے پوچھا ہے احمد صاحب نے ممبئی سے, کہ روزے کی حالت میں دانت کا علاج کروا سکتے ہیں؟ جی, شدید ضرورت ہو تو کروا سکتے ہیں, لیکن روزہ برقرار رہے گا یا نہیں رہے گا تو یہ اس پر موقوف ہے کہ اگر دانت سے خون نکلا ہے اور وہ اتنا نکلا ہے کہ تھوک اور خون برابر ہو گئے, یا خون تھوک پر غالب آ گیا اور وہ حلق سے نیچے چلا گیا, یا دوا لگائی آپ نے اور وہ حلق سے نیچے چلی گئی, تو پھر روزہ ٹوٹ جائے گا اور اس کی قضا لازم ہوگی. اگر ضرورت نہ ہو اور شام تک صبر کر سکتے ہوں تو بہتر ہے کہ روزے کی حالت میں دانت کا علاج نہ کروائیں. جزاکم اللہ بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہے بنت عزیر احمد صاحبہ کا انڈیا سے, کسی قوم پر غیر مسلم ظالم حکمران مسلط ہو اور وہ عوام پر ظلم بھی کرتا ہو, کیا اس کی برائی کرنا غیبت کہلائے؟ ظالم کے ظلم کا ذکر کرنا یہ غیبت نہیں ہے, لیکن ظلم کے علاوہ اس کے معائب کا ذکر کرنا یہ غیبت ہی ہوگا, چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو. تو جو آدمی کھلم کھلا ظلم کا مرتکب ہے یا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کا ارتکاب کرتا ہے, اور فقہا نے لکھا ہے کہ القل حجاب الحیاء من وجہہ, جس نے اپنے چہرے سے حیا کا حجاب اتار کر پھینک دیا ہے اور وہ کھلم کھلا سب کے سامنے اللہ تعالیٰ کی بغاوت کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, تو اس کی اس بغاوت کا اور اس ظلم کا جو وہ کھلم کھلا کر رہا ہے ذکر کرنا غیبت نہیں ہے. جزاکم اللہ بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہم سے پوچھا بنت عطا صاحبہ نے کراچی سے, حج اکبر سے کیا مراد ہے؟ کیا حج اکبر کی فضیلت زیادہ ہے؟ اس سال سنا ہے کہ حج اکبر ہوگا, کیا یہ صحیح ہے؟ یہ عوام میں ایک بات مشہور ہو گئی ہے کہ حج کا دن اگر جمعے کے دن آئے تو وہ حج اکبر ہوتا ہے, یہ غلط ہے, شرعاً اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. ایک حدیث میں آتا ہے, غالباً ابو داؤد کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم النحر کو خطبہ دیا اور آپ نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ آج کون سا دن ہے, تو صحابہ اکرام نے فرمایا کہ آج یوم النحر ہے, یعنی قربانی کا دن ہے, تو آپ نے فرمایا کہ آج کا دن حج اکبر کا دن ہے. تو گویا 10 ذی الحجہ کو حج اکبر کا دن کہلایا جاتا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں حج کے اہم اور اکثر مناسک ادا ہوتے ہیں, اسی دن رمی ہوتی ہے, اسی دن قربانی ہوتی ہے, اسی دن حلق ہوتا ہے, اور اسی دن اکثر لوگ طواف زیارت کے لیے جاتے ہیں اور طواف کرتے ہیں, سعی کرتے ہیں,
تو اس لیے یہ اکثر ارکان اور اہم مناسک اس دن میں ادا ہوتے ہیں، تو اس لیے اس دن کو یوم الحج الاکبر کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جمعے کے دن حج آئے گا تو وہ حج اکبر ہوگا، اور بعض حضرات نے یہ فرمایا کہ عمرے کو چونکہ اس زمانے میں حج اصغر کہا جاتا تھا تو اس سے فرق کرنے کے لیے حج کو حج اکبر کہا جاتا تھا، تو یہ ہے، یہ نہیں ہے کہ جمعے کے دن حج ہوگا تو اسے حج اکبر کہیں گے۔ جزاکم اللہ، تو پھر ہر حج حج اکبر ہوگا۔ ہاں، ہر حج حج اکبر ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ عبید الرحمان صاحب پوچھتے ہیں، جب عمرہ کے لیے طواف شروع کیا جائے، ساتھ میں کوئی مریض بھی ہو ویل چیئر پر اور وہ بھی عمرہ کا طواف کرنا چاہتا ہو، تو کیا دونوں کا طواف ایک ہی بار؟ دونوں، بالکل دونوں کا طواف ہو جائے گا، لیکن یہ ذہن میں رہے کہ دونوں طواف کی نیت کر کے طواف کریں گے تو دونوں کا طواف ہو جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ عبداللہ صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، کل امتی معافن الا المجاہرین کے تحت کیا کھلی بغاوت کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کیا جائے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی معافی کی کوئی صورت ہی نہیں ہے، اگر وہ توبہ طائب ہو جاتے ہیں، سچے دل سے معافی مانگ لیتے ہیں تو ان کو معافی مل جائے گی۔ کل امتی معافن الا المجاہرین بخاری کی روایت ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گناہ آدمی چھپ چھپا کر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی رحمت سے ویسے ہی معاف فرما دیتے ہیں، بعض اوقات حسنات کی بنا پر وہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لیکن جو لوگ کھلم کھلا سر عام بغاوت کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، یا رات کو گناہ کرتے ہیں اور صبح کو فخر سے اسے بیان کرتے ہیں، تو ان کو مجاہرین کہا جاتا ہے۔ ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی ایسی رحمت نہیں ہوگی کہ توبہ کے بغیر اللہ معاف فرما دیں، اس کا مطلب یہ ہے توبہ سے تو ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ ٹھیک، جزاکم اللہ، بہت بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے، اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے عبد الرحمن صاحب نے، آج کے دور میں کفارہ صوم روزے کا کفارہ کتنا ہوگا اور قیمت کے لحاظ سے پوچھ رہے ہیں؟ دیکھیں، کفارہ صوم کی قیمت کسی سب جگہوں کے لیے ایک بتانا ممکن نہیں ہے، اصل میں تو وہ اناج کی ایک مخصوص مقدار ہے، اور وہ اکثر علماء کے نزدیک 1.25 کلو گندم ہے، اور بعض محققین جن میں ہمارے حضرت والا حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ بھی ہیں، جن کو اس فن سے خاص مناسبت اور مہارت بھی تھی، تو ان کی تحقیق کے مطابق 2.25 کلو گندم ہے، تو 2.25 کلو گندم کی قیمت وہ مختلف علاقوں میں، مختلف شہروں میں مختلف ہو سکتی ہے، تو وہ معلوم کر لی جائے، وہ صدقۃ الفطر کی مقدار بھی وہی ہے اور کفارہ صوم کی مقدار بھی وہی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے محمد نیاز صاحب کا، سعودی عربیہ سے، مسجد میں اعتکاف کی نیت کر کے، نیت کے بغیر کچھ کھانا پینا جائز ہوگا؟ مکروہ ہے، اور بلا ضرورت مسجد میں کھانے پینے سے اجتناب کرنا چاہیے، اگر کبھی ضرورت پیش آئے تو پھر اعتکاف کی نیت کر لینی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ اسامہ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، تبلیغ کا کیا حکم ہے؟ نیز تبلیغ جماعت کے ساتھ تبلیغ کرنا فرض عین ہے یا فرض کفایہ کے درجے میں آتا ہے؟ دیکھیں، یہ فرض کفایہ کے درجے میں آتا ہے۔ بل تکم منکم امت یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون۔ ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے کہ جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلائیں، نیکی کا حکم کریں، برائی سے روکیں، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ تو اس لیے ایک جماعت اگر یہ کام کر رہی ہو تو باقیوں سے یہ فرض ساقط ہو جاتا ہے، تو اس لیے فی نفسہ وہ فرض کفایہ ہے، جس کی حیثیت مستحب کی ہے کہ جماعت اگر کام کر رہی ہے اور وہ کافی ہو رہی ہے تو باقیوں کا اس میں شریک ہونا مستحب کے درجے میں ہے، لیکن اگر کوئی بھی ایسی جماعت موجود نہیں ہے معاشرے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے کے لیے، لوگوں کو دین کی طرف راغب کرنے کے لیے، تو پھر سب گناہگار ہوں گے۔ ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ سمجھ لیجئے کہ بعض اوقات بعض لوگوں کے لیے اپنے اعمال اور اخلاق کی اصلاح کا اور کوئی راستہ نہیں ہوتا، انہیں ایسے علماء، ایسے اللہ والوں کی صحبت میں اثر نہیں ہوتی کہ وہ اپنے اعمال اخلاق کی اصلاح کر سکیں، یا ماحول میں ایسے وہ گھرے ہوئے ہوتے ہیں کہ علماء کے اور اہل اللہ کے موجود ہونے کے باوجود وہ ان سے استفادہ نہیں کر پاتے، ان کے لیے تبلیغ میں نکلے بغیر اپنی اصلاح کا کوئی راستہ نہیں ہوتا، تو ایسے لوگوں کے لیے پھر فرض ہوگا، واجب ہوگا کہ وہ جماعت میں نکلیں اور اپنے اعمال اخلاق کی اصلاح کے لیے نکلیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ امجد علی صاحب کا سوال ہے، کیا قرآن مجید کو ساری عمر بغیر ترجمے کے پڑھنے سے ثواب ملے گا؟ بالکل ملے گا، لیکن یہ ایک محرومی کی بات ہوگی کہ پوری زندگی آدمی گزار دے اور یہ معلوم نہ کر سکے کہ میرا اللہ مجھے کیا پیغام دے رہے ہیں، مجھ سے کیا فرما رہے ہیں،
باقی اگر ترجمہ کے بغیر کوئی آدمی تلاوت کرتا ہے تو اسے بھی ثواب ملتا ہے. یہ بڑی ایک غلط بات بعض دانشور بیان کرتے ہیں کہ جی طوطے کی طرح قرآن پڑھنے سے کیا فائدہ جب اس کا معنی نہیں سمجھ میں آتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جو اللہ کی کتاب کا ایک حرف پڑھتا ہے فلہ حسنہ, اس کے لیے ایک نیکی ہے. والحسنۃ بعشر امثالہا, اور ایک نیکی کا ثواب 10 گنا بڑھا کر دیا جائے گا. اور آگے فرمایا لا اقول الف لام میم حرفن بل الف حرفن و لام حرفن و میم حرفن, میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے بلکہ الف ایک علیحدہ حرف ہے, لام علیحدہ حرف ہے, میم علیحدہ حرف ہے. تو کوئی آدمی الف لام میم بھی اگر پڑھے تو 30 نیکیاں اس کو مل جائیں گی. حالانکہ الف لام میم تو ایسا ہے کہ علماء بھی اس کا مطلب نہیں سمجھتے. یہ حروف مقطعات ان حروف میں سے ہے کہ جس کا معنی اللہ کو معلوم ہے یا اللہ نے اپنے نبی کو بتایا ہو تو بتایا ہو, باقی کسی کو پتہ نہیں ہے. تو جب ایسا لفظ اور ایسا حرف کہ جس کا معنی علماء کو بھی پتہ نہیں ہے وہ پڑھنے سے بھی ثواب ملتا ہے, تو پھر جس کے معنی معلوم کیے جا سکتے ہیں اس کا ثواب بطریقِ اولا ملے گا. بغیر معنی سمجھے بھی تلاوت کریں گے تو ملے گا, حدیث یہی بتا رہی ہے. جزاکم اللہ بہت بہت شکریہ ناظرین محترم, آپ کا بہت بہت شکریہ, تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے پرسوں شب اسی وقت اور اس سے پہلے پروگرام کا اور سلسلے درس قرآن درس حدیث اس میں ملاقات ہوتی رہے گی آپ سے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نے کہا.